village Parampur. In our second part, we have learned that the land is fixed and then can we grow more crop on same land, and then the third subtopic is will the land sustain? Can we use land continuously? Yes. Can we use land continuously? No, we can't use land continuously because land is a fixed capital and we can't create it. I already told you about that land is a fixed capital and we can't create it. We can use it carefully. So let us start. The first is natural resource. Land is a natural resource. So we can't create it or we can't produce it. So we use it carefully. हमें कैसा इसका यूज करना है? Carefully यूज करना है. In our second part, we have learned about the Green Revolution. When after the 1960s, the Green Revolution introduced, and in that Green Revolution required so many pesticides, chemicals, HYB seeds, then fertilizers, and all these things reduce the fertility of the land. So Green Revolution was the danger for the land. Land के लिए क्या था? ये danger था because it reduced the fertility of the land. Then third one is continuous use of groundwater. Because the Green Revolution, in during the Green Revolution, the production grows day by day, but we need to irrigation. That time we need to irrigation, and irrigation required water, and that time the continuous use of ground level water reduced. और जो continuous use हुआ था ground level water का, वो धीरे धीरे क्या होने लगा? Reduce होने लगा, decline होने लगा. That very difficult to restore. We can't restore the land. It is very difficult to restore the land. So we use it carefully. And then the last one is we must take care of environment. It is the main things, or it is very important. So we take care of the land and we use it carefully. So will the land sustain? इसलिए यहाँ पर पूछा गया है कि will the land sustain? हमें कैसा यूज करना है इसका? Carefully यूज करना है. ये नेचर रिसोर्स है. We can't restore it. हम इसे रिस्टोर करके नहीं रख सकते हैं. हम इसे प्रोड्यूस भी नहीं कर सकते हैं. हम इसे क्रिएट नहीं कर सकते हैं. जितनी लैंड है वही लैंड में हमें उसका केयरफुली यूज करके हमें प्रोडक्शन लेना है. तो इसीलिए यहाँ पे पूछा गया है विल द लैंड सस्टेन. ये हमारा थर्ड टॉपिक था. देन उसके बाद के टॉपिक पे पूछा गया है आपको हमारा जो नेक्स्ट सब टॉपिक है वो टॉपिक होगा हमारा लैंड डिस्ट्रीब्यूशन. अब जो पालमपुर है, पालमपुर में लैंड डिस्ट्रीब्यूट किस टाइप से किया गया है? इट इज द फोर्थ सब टॉपिक. लैंड डिस्ट्रीब्यूशन. ओके, लैंड किस टाइप से डिस्ट्रीब्यूट किया गया है? विलेज पालमपुर में. दूसरे के एज ए लेबर करके वर्क कर रहे थे. मीन्स 450 फैमिलीज थी पालमपुर में.
As we have seen in our first part, 450 families in the village Palampur. Among them, 1/3 families are landless and 150 families are Dalits. And then the 240 families swamp plot less than 2 hectare. Among them, 240 families have a land, but they have a small plots of land less than 2 hectares. Means उनके पास तो जमीन थी, but वो कैसी थी? 2 hectare से भी कम जमीन थी. कितने families के पास? 240 families के पास. And the small plots scattered around village. अब क्या किया गया था? कि small small plots बनाए गए थे. खेती के स्मॉल प्लॉट्स में खेती की जाती थी. तो ऑब्वियसली अगर प्लॉट स्मॉल है तो हमें प्रोडक्शन भी कम निकलेगा. जैसे हमने देखा है किस टाइप से एक समझो बड़ी खेती है, बट बाद में क्या किया गया था? खेती को डिवाइड कर दिया गया था इस पार्ट में. ऐसा क्यों हुआ था? जैसे हमारे फोर फादर्स हैं, फोर फादर्स के पास समझो ये इतनी लैंड है. अब उनके क्या हुए हैं? उनके दो चिल्ड्रन थे, तो उन्होंने क्या कर दिया? प्लॉट को डिवाइड कर दिया अपने दो चिल्ड्रन में. फिर उसके बाद वो दो चिल्ड्रन के फिर चिल्ड्रन हुए, तो उन्होंने उसको फिर से उसमें डिस्ट्रीब्यूट कर दिया. फिर उन्होंने अपने बच्चों में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया. मीन्स इस तरीके से क्या हो गया? प्लॉट का डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, खेती का डिस्ट्रीब्यूशन हो गया. अब जो बड़ा खेत था वो किसमें? छोटे छोटे प्लॉट्स में डिवाइड हो गया. अब जैसे बड़े खेत में हम क्या कर रहे थे? प्रोडक्शन ले रहे थे. दैट टाइम वी विल प्रोड्यूस लार्ज क्रॉप. हम क्या करते हैं? लार्ज क्रॉप प्रोड्यूस कर रहे थे. बट जैसे जैसे खेती डिवाइड होने लगी वैसे वैसे प्रोडक्शन भी कम होने लगा, क्योंकि कम प्लॉट में प्रोडक्शन भी कम होता है. देन इट इज डिफिकल्ट टू यूज मॉडर्न मेथड्स. मॉडर्न मेथड यूज करना बहुत डिफिकल्ट होता है. वी कांट यूज ट्रैक्टर इन दिस स्मॉल प्लॉट्स. हमें प्लॉट्स में ट्रैक्टर का यूज नहीं कर सकते हैं. और इस तरीके से खेती का डिस्ट्रीब्यूशन हमने देखा विलेज पालमपुर में हुआ था. स्मॉल प्लॉट्स स्कैटर अराउंड द विलेज, मींस विलेज के आजू-बाजू छोटे छोटे प्लॉट्स स्कैटर्स होने लगे. मींस फैलने शुरू हो गए. 60 फैमिलीज ऑफ मीडियम अमाउंट थे. 60 फैमिलीज आर बिलोंग टू मीडियम कैटेगरी. मींस 1/3 पीपल दे आर द लैंडलेस. 240 फैमिलीज होल्ड स्मॉल लैंड्स एंड देन द 60 फैमिलीज होल्ड मीडियम लैंड्स एंड रिमेनिंग फैमिलीज. जो रिमेनिंग लोग थे दे वर द लास्ट लैंड ओनर एंड दे वर वेरी फ्यू एंड दे हैव मोर देन 2 हेक्टर लैंड. उनके पास कितने लैंड थे? 2 हेक्टर से ज्यादा लैंड थी. इस तरीके से क्या किया गया था? लैंड का डिस्ट्रीब्यूशन किया गया था कहाँ पे? विलेज पालमपुर में. गॉट इट? आपको समझा कि किस टाइप से लैंड का डिस्ट्रीब्यूशन किया गया था? यहाँ पे आपको बताया गया है कि लैंड कभी भी लैंड हमने पहले देखा कि लैंड को हम क्रिएट नहीं कर सकते. जो लैंड है हमको उसी का यूज करते हैं हम, या जो वेस्ट लैंड है उसको हम किस में कन्वर्ट कर सकते हैं? कल्टीवेबल लैंड में. तो इस तरीके से लैंड का क्या किया गया था? यूज क्या कर रहे थे विलेज पालमपुर में. मीन सभी बिजी नहीं थे एग्रीकल्चर में, कुछ लोग लैंडलेस थे, लेकिन तो भी वो लेबर का काम करके अपने आप को बिजी रख रहे थे. ज्यादा जो जमीन थी वो बहुत कम लोगों के हाथ में जमीन थी. इस टाइप से लैंड का डिस्ट्रीब्यूशन विलेज पालमपुर में आपको देखने को मिलेगा. वी हैव सीन द लैंड इज द फर्स्ट रिक्वायरमेंट फॉर द फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन. इन आवर सेकंड रिक्वायरमेंट इन द फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन इज अ लेबर. तो हु विल प्रोवाइड द लेबर? Who will provide the labor? Labor is the second important thing in the factors of the production. Who will provide the labor? Labor कौन provide करता है? And then labor, who will provide the labor? Labor are abundant. बहुत labor मिलेंगे आपको. अगर labor ढूंढने जाओगे तो labor are abundant. But we already seen that in Palampur there are some people who haven't any land. They are the landless. वो कैसे है? Landless है. So the landless labor, landless people do the labor work, or the some people hold a little farm, a small plot of farm. That time they do their farming work, and after their farming work they do the laborer work. वो क्या करते हैं? labor का काम करते हैं. So the farming need a so hard work. We have already seen that कि farming करना है तो इसके लिए बहुत hard work करना पड़ता है. The hard work
required for the farming. Then the wages, how will the wages pay to the labor? In the form, it will be cash, it will be kind, or it will be means. What is the meaning of cash? We sune cash payment kar kiya jata hai, ya tune kind means hum kehte hain jise हम बटे ही देते हैं खेती को, मिस बंटवारा करके अगर हमने मेरे मेरी लैंड किसी और को दिया लैंड करने के लिए, तो आपको क्या करना है, आधा वो लैंड से जो भी प्रोडक्शन हो रहा है वो लागत मेरी रहेगी, लेकिन लैंड से जो भी प्रोडक्शन रहेगा वो आधा आधा हो जाता है, उसे अधिया कहा जाता है, अधिया में जमीन दी जाती है। या हम क्या करते हैं मील्स, हम क्या कहते हैं लेबर को, ये डिसाइड करते हैं कि वन टाइम वी हैव टू गिव यू लंच एंड देन वन टाइम्स सैलरी, हम उसे एक टाइम की सैलरी देते हैं और एक टाइम उसे मिल देते हैं, या फिर हम कुछ चीज़ों से एक्सचेंज कर लेते हैं, इस टाइप के वेजेस दिए जाते हैं इसमें फार्मिंग में। एंड देन अनदर डिफिकल्ट टास्क फॉर द लेबर इज द दे आर अपॉइंट एज अ डेली और द सीजनल वर्क, उन्हें तभी वर्क मिलता है, उन्हें डेली भी वर्क मिल सकता है या फिर उन्हें सीजनल वर्क भी मिलता है, बट इसमें एक डिफिकल्ट है कि उनकी जो सैलरी पैटर्न होता है दैट वाज वेरियर, देयर आर द वैरायटी ऑफ द वेजेस फ्रॉम रीजन टू रीजन, फ्रॉम एक्टिविटी टू एक्टिविटी और फ्रॉम वर्क देखकर, जैसे शोविंग के लिए उन्हें अलग सैलरी दी जाती है, वेजेस दिया जाता है, हार्वेस्टिंग के लिए अलग वेजेस दिया जाता है, वो एक तो डेली वेजेस में भी हो सकते हैं या फिर सीजनल वर्क के लिए भी रखा जाता है, लेकिन नहीं आपको 15 दिन के 15 डेज के लिए आपको मेरे फॉर्म में आना है और क्या करना है वर्क करना है, तो दैट टाइम दे डिसाइडेड टू डेली वेजेस वर्क और सीजनल वर्क की, मैंने एक साल के पूरा वन ईयर के लिए मैंने क्या कर दिया, उन्हें बुक कर दिया कि आपको वन ईयर जितना भी खेती का काम है, शोविंग हार्वेस्टिंग थ्रेशिंग जितना भी काम है आपको क्या करना है मेरे लिए करना है। तो इस टाइप से यहाँ पे क्या किया गया था, वर्क दिया जाता है लेबर का, तो लेबर को लेबर प्रोवाइड कहाँ से होते हैं कि जिनके पास एक तो लैंड नहीं होती वो लेबर करके काम करते, या फिर जिनके पास छोटी लैंड होती है वो अपने खुद का खेती का काम करने के बाद दूसरे के खेती में काम करने जाते हैं, या फिर ये भी कहा जाता है कि आप हमारे खेती में काम करने आओ हम आपकी खेती में काम करने आएंगे, इस टाइप के वेजेस पे किए जाते हैं। तो यहाँ पे एक स्टोरी बताई गई है कि दादा की स्टोरी बताइए कि दादा इज अ स्मॉल प्लॉट होल्डर फार्मर्स, वो बहुत उसके पास नहीं सॉरी ही इज अ लैंडलेस फार्मर, वो लैंडलेस फार्मर है, उसके पास ही हैवंट एनी लैंड, उसके पास कोई भी लैंड नहीं, ही हैजंट एनी लैंड, उसके पास कोई भी लैंड नहीं है, वो डेली वेजेस पे काम करता है, बट गवर्नमेंट डिसाइडेड द सैलरी और वेजेस ऑफ हिज 60 rupees पर डे, उसके वेजेस कितने गवर्नमेंट ने डिसाइड किए 60 rupees पर डे, बट द जो लैंड ओनर होता है उसे 35 rupees पर डे देता है, तो इसीलिए ही वॉज नॉट हैप्पी, वो हैप्पी नहीं है, हिज वर्क इज वेरी हार्ड बट डेली वेजेस इज वेरी लो लेस, और इसके वजह से इस तरीके से क्या की जाती है किसानों को दबाने की कोशिश की जाती है, बराबर उनके हार्ड वर्क का उन्हें पैसा नहीं दिया जाता है। तो इसमें हमें यही देखना है, हमने ऑलरेडी देखा है कि हमें फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में के बारे में पढ़ना है कि किस टाइप से फैक्टर्स इंपॉर्टेंट्स होते हैं, और उसके बारे में ये भी साथ में हमें देखना है कि किस टाइप से जो फार्मर होते हैं उनको किस टाइप से लूटा जाता है, मीन्स फार्मर को उनके वेजेस से प्रॉपर उनका जो वर्क होता है उसके वर्क से उन्हें प्रॉपर वेजेस नहीं दिए जाते, ये भी हमें इसमें ध्यान आ रहा है। आपको दिख रहा है कि किस टाइप से पालनपुर में खेती डिस्ट्रीब्यूशन की गई है, किस टाइप से फार्मर को मीन्स वेजेस दिया जा रहा है। तो ये था हमारा लैंड, जो लैंड था हमारा सेकेंड फैक्टर्स है, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन का सेकेंड फैक्टर्स है, सॉरी लेबर सेकेंड फैक्टर्स है, लैंड जो है वो हमारा फर्स्ट फैक्टर्स था। ओके तो हमने देखा कि डाला जो था उसे डेली वेजेस पे 35 to 40 rupees दिए जाते, बट ही वॉज नॉट सेटिस्फाइड विथ हिज वेजेस बिकॉज देर आर सो मेनी कॉम्पिटिशन इन द फील्ड वर्क, जॉब गेटिंग इज नॉट ईजी, जॉब मिलना ईजी टास्क नहीं है, इसलिए सो पीपल आर रेडी टू वर्क इन एनी वेजेस, जो भी वेजेस मिलता है उसमें लोग तैयार हो जाते हैं काम करने के लिए। द सेम थिंग हैपन विद डाला, डाला एक्सप्लेन और शेयर हिज फीलिंग विद द रामकली, रामकली इज अनदर लेबर, वो एक अनदर लेबर, वो भी उसी तरीके से दुखी जैसे कि
दादा दुखी है बट दे कांट डू एनीथिंग, वो कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि कंपटीशन बढ़ चुका है, जॉब मिलना मुश्किल है। तो इस तरीके से क्या किया जाता है, जो लेबर है लेबर को का एक्सप्लॉयटेशन किया जाता है। तो ये हमने देखा हमारे सेकंड फैक्टर में कि लेबर फैक्टर में। देन थर्ड फैक्टर जो है हमारा वो कैपिटल है, फिजिकल कैपिटल विच इज डिवाइडेड इनटू टू कैटेगरी, द फिक्स्ड कैपिटल एंड द वर्किंग कैपिटल विच वी विल सी इन अवर नेक्स्ट वीडियो। ओके, तो इस तरीके से इन दिस वीडियो वी हैव कवर्ड द लेबर एंड लैंड। लैंड के बारे में हमने थोड़ा बहुत पार्ट देखा और लेबर के बारे में देखा। लेबर में बस इतना ही आपको है कि लेबर की क्वांटिटी एबंडेंट है, दे नीड सो मेनी हार्ड वर्क एंड देयर वेजेस द वेजेस हैव बीन पेड देयर कैश टाइम एंड मील्स एंड दे हैव गेट द जॉब एज अ डेली और द सीजनल वर्क। ओके, देन वी विल सी आवर नेक्स्ट वीडियो अबाउट द कैपिटल। Thank you very much.